बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। तुम तक की देसी मॉल यूके व्लॉग्स मैं अवकाश फरीद आज एक नवी वीडियो हम सोने सामने जनाब पेश हैं। इस तरह मौजूद हो असा डरबी कैमडिश विच इत्थे जनाब अज तुसेंगी असां दस्सां कि bonfire नाइट है जी। अज हर साल 5 नवंबर की गोरे जनाब दिहाड़ा बनाने जनाब पूरी रात बम पटाके सुरियां पता नहीं क्या क्या जनाब छोड़ी जसन कोशिश कर जितना तक हो सके उसमें की दसा जी कि जनाब किस किस्म दियाँ सुसुरियां हुई तो अगर असा इतना कोई सके मजीद तुसा इस बारे मालूमात देसा। अगर तुसा कोई बंदा इस बारे को बेहतर जानना होया तो कमेंट्स भी असा की दसे साढ़े नाल रहे। उम्मीद है कि वीडियो तुसा की अच्छी लगी सी। लो जी हम वापस आई हैं जी घर। जनाब कोशिश की है कोई अच्छी रिकॉर्डिंग करने की, काफ़ी सारा न्यारा पिया हुआ, रात काफ़ी सारी हुई तो इंशाल्लाह थोड़ी वीडियो पसंद आई उसी जिस तरह असाने जनाब मुल्क ये फंक्शन होने ने कोई जनाब 14 अगस्त है, कोई 6 सितंबर है, कुछ इस तरह बेशुमार फेस्टिवल या जिस तरह ग्रां जिंदगी भी बेशुमार जनाब शुगल मेरे त्यौहार होने ने। इस तरह इंग्लैंड के अंदर भी जिस तरह ने ये सारे मामला चल रहे हैं, लेकिन क्योंकि असा किसने बारे जितनी इलम या असा इसकी तारीख ना नहीं पता होना तो लिहाजा छोटा जा क्लिप एक रिकॉर्ड किया वास्ते। उम्मीद है तुम्हें पसंद आसी। इंशाल्लाह नवी वीडियो जल्दी मुलाकात असी। दुआ याद रखे। अल्लाह हाफिज।